ये ऑन M18 यूपी प्रोजेक्टर की प्रोजेक्शन है वॉल पे। इसका साइज़ है 11 फीट बाय 6 फीट। 11 फीट हॉरिजॉन्टली और 6 फीट वर्टिकली, और ये डायगनली हो जाता है नियर अबाउट 150 इंचज़। तो ये डायगनली 150 इंचज़ की स्क्रीन है, काफ़ी हो जाती है। और प्रोजेक्टर का डिस्टेंस इससे वो भी दिखाता हूँ आपको। ये रहा प्रोजेक्टर 16 फीट। यहाँ से स्क्रीन तक का डिस्टेंस 16 फीट है। अगर हम प्रोजेक्टर को 16 फीट पे रखते हैं तो 150 इंच की स्क्रीन बनती है डायगनली। आपको पता ही है कि स्क्रीन मेजर की जाती है डायगनली, और हॉरिजॉन्टली है ये 11 फीट और वर्टिकली है ये 6 फीट। एक मेरी पहले की वीडियो है जो मैंने कपड़े पे प्रोजेक्शन डाला था, उसका साइज़ था हॉरिजॉन्टली 13 फीट और वर्टिकली 7 फीट, और वो डायगनली बनता है नियर अबाउट 176 इंचज़, 176 इंच। इससे ज़्यादा भी स्क्रीन बड़ी बन सकती है, 176 इंच से भी ज़्यादा। उसमें क्या है कि इतनी बड़ी वॉल अगर है भी तो बीच में फिर पिलर आ जाते हैं। इससे ज़्यादा भी हो सकती है, 200 तक भी जा सकती है, 300 इंच भी। इतनी बड़ी दीवार फिर बीच में पिलर आ जाएंगे और प्रोजेक्टर उतनी दूर लेके जाना पड़ेगा और बैठना भी फिर दूर पड़ेगा। और ये जो है 150 इंच वाली स्क्रीन है, आपको नियर अबाउट 16 फीट की दूरी पे बैठना पड़ेगा। इसके लिए 150 इंच की स्क्रीन काफ़ी हो जाती है, सफिशेंट है। सिनेमा जैसी फीलिंग आती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी आपको मैं इसकी साउंड की क्वालिटी सुनाता हूँ और फ़ैन की आवाज़ भी। फ़ैन की आवाज़ सुने। ये इसका एग्जॉस्ट है। फिल्म देखते समय डिस्टर्बेंस बिल्कुल नहीं होती। फ़ैन की स्पीड बहुत कम है, आवाज़ बहुत कम है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती। साउंड की क्वालिटी सुने। साउंड बीट इसमें है, कम नहीं है, पर सिनेमा जैसी फिल्म के लिए आपको बूफर लगाना पड़ेगा। ये LED लाइटिंग है। आवाज़ बढ़ाते हैं इसका रिमोट है। ये इसकी फुल आवाज़ है, फुल आवाज़ है। ऑन M18 यूपी का ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सकता है साइज स्क्रीन का,
इन्होंने 300 इंच लिखा है डायगनली होता है, आपको पता ही है। 300 इंच लिखा है, मेरे हिसाब से हो सकता है 200 तक मैंने ट्राई किया है। 300 इंच तो फिर आपको पता है कि दीवार भी बड़ी ढूंढनी पड़ेगी और प्रोजेक्टर भी दूर रखना पड़ेगा और बीच में पिलर वगैरह आ जाएगा, बात नहीं बनेगी। 150 इंच की स्क्रीन है ये, काफ़ी सफिशेंट है ये। और 16 फीट की दूरी पे ये प्रोजेक्टर पड़ा है और आपको 16 फीट की दूरी पे नियर अबाउट यहाँ पे बैठना पड़ेगा और सफिशेंट है मेरे हिसाब से।